माँ बताओ ना, भैया की बॉडी अच्छी है या मेरी? अरे बेटा, मेरे लिए तो तुम दोनों ही बराबर हो रे। दोनों की बॉडी अच्छी है रे। अरे भैया, माँ ने तो नहीं बताया, पर मेरी बॉडी तुमसे ज्यादा अच्छी है रे। अच्छा, तो चलो देखते हैं किसमें ज्यादा ताकत है। तो छोटे, दिखा अपनी ताकत। इन गट्ठरों को एक एक करके खेत के उस पार रख दे। बस इतनी सी बात? ये तो बहुत भारी है रे, मेरे से नहीं होती इतनी मेहनत। आप ही बताओ कमेंट में, किसकी बॉडी ज्यादा